Hello guys and welcome back to another video from my YouTube channel that is Vipin Sharma Biology Tutorials, and today we are going to read a very important topic from examination point of view, which is one of the most requested topic, that is lac operon. So firstly we have to understand some terms about lac operon, that what is lac operon. So the lac operon model is given by two scientists, Jacob and Monod, in 1961. So this particular model, that is lac operon, is given by Jacob and Monod in 1961. This lac operon is a coordinated group of genes. All these genes, that is PIPOZYA, that you are looking in this particular diagram, are all genes. तो ये सारे genes हैं and they work in a coordinated manner, यानी एक दूसरे की कोऑर्डिनेशन में एक दूसरे की हेल्प करते हुए ये वर्क करते हैं टू सिंथेसाइज डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइम्स और डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोटीन्स. सो दिस कोऑर्डिनेटेड ग्रुप ऑफ जीन्स इज नोन एज लैक ओपेरॉन. सो दिस इज गिवन बाय जेकोब एंड मोनोड इन 1961 एंड दिस इज अ कोऑर्डिनेटेड ग्रुप ऑफ जीन्स. अब इसमें जो जीन्स हैं वो किस किस टाइप के हो सकते हैं, कौन कौन से जीन्स हैं जो इसमें प्रेजेंट है, उसके लिए एक सिंपल से ट्रिक है आपको याद करनी है, दैट इज आर RSO. Very simple. R here stands for regulator gene, S for structural gene, O for operator gene, यानी कि operator जो operate करता है, ये O, this is operator gene, and P that is promoter gene. तो चार तरीके के जीन्स होते हैं इन लैक ऑपरॉन, विच वी कैन मेमोराइज बाय वेरी सिंपल ट्रिक, दैट इज आर सोप, वेयर आर इज रेगुलेटर जीन, एस मींस स्ट्रक्चरल जीन, ओ मींस ऑपरेटर जीन एंड पी मींस प्रमोटर जीन. सो दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ जीन्स विच वर्क इन अ कोऑर्डिनेटेड मैनर टू सिंथेसाइज डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोटीन्स. दिस इज नोन एज लैक ऑपरॉन एंड अ पर्टिकुलर यूनिट, अ सिंगल यूनिट विच इज फाउंड बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल दीज जीन्स इज नोन एज द लैक ऑपरॉन. ओके, so this is a coordinated group of gene, that is RSOP. Now this particular operon system, that is lac operon, is known as inducible operon. Inducible, this is known as inducible operon. Why this is known as inducible operon? Because lac in this particular word, lac operon, simply means lactose. Lactose is a simple kind of sugar, you know very well. It is a disaccharide which is formed from the combination of glucose as well as galactose. So the sugar is lactose, therefore it is named as lac operon. For example, if you will talk about TRP operon, that is tryptophan operon, here we use tryptophan. So this is lac operon, so it is because of the lactose sugar. So the lactose sugar will work as the inducer. The enzymes that are needed to degrade lactose को तोड़ने के लिए कुछ enzymes की जरूरत पड़ती है, और वो enzymes तीन हैं, beta galactosidase, permease and transacetylase. और ये enzymes भी तभी बन पाएंगे जब हम इस particular system में एक inducer को डालें, और वो जो inducer होगा वो खुद lactose होगा, यानी कि lactose इस system में काम करेगा और वो enzymes produce करेगा जो lactose की breakdown में help करेंगे. That's why it is known as an inducible operon. Lactose here acts as an inducer, and that particular inducer will induce this particular system or promote this particular system to synthesize different kind of proteins which are responsible, or the different kind of enzymes which are responsible for the breakdown of lactose itself. That's why it is known as an inducible operon. Very simple to understand. Now the next term is metabolic pathway. This particular system, that is the lac operon system, works in a coordinated manner. We know very well about lac operon, we have discussed it just now, that it is a coordinated group of gene which will coordinate and will work in a proper manner to synthesize different kind of enzymes or proteins which will help in the metabolic pathway of a particular compound. So in this particular system we are talking about the metabolism of lactose. We are breaking down lactose. So this is known as lac operon. So these are some important terms about the lac operon. Now
we have talked about different kind of genes that are present in black operon. So we have to look that in this particular diagram where does these genes are present and what is their function. So let's study different kind of genes. In our book, 7 genes are given, that is PIPOZYA. So there is a very simple trick to learn this. You have to learn a term that is PIPO. Okay. So PIPO, after that you have to arrange the alphabets in reverse order. That comes at the end, but in this particular manner it will come first, then Y, then A. So PIPO ZYA. These are the different genes that are present in lac operon. It's very simple. PIPO ZYA. Remember it one or two times more. PIPO ZYA. Where P is the recognition point. P is present here twice. So don't worry about that. It is present at one and third position. We can memorize it by PIPO ZYA. So this and this is the promoter gene. So what is the function of promoter gene? Promoter gene is also known as the recognition point. Why it is known as recognition point? Because the RNA polymerase which is responsible for the formation of mRNA. Since we are talking about the formation of different kind of proteins, so the DNA will first get converted into mRNA और वो mRNA आगे चल के protein के synthesis में help करेगा. तो पहले अगर हमें DNA से mRNA बनाना है तो उसके लिए हमें एक enzyme की ज़रूरत पड़ती है, that is RNA polymerase. वो जो RNA polymerase होता है वो इस P gene के ऊपर present होता है, that's why this particular gene is known as the recognition point, क्योंकि यहाँ पे present होता है RNA polymerase which will help in the polymerization or the formation of RNA or mRNA from DNA. This is a particular DNA template about we are talking. So I gene is also known as regulator gene. यहाँ पे हमने बात कर ली है promoter की, now regulator gene. In regulator gene we know very well that इसको regulator gene क्यों बोलते हैं, क्योंकि I जो PIPO में जो I है ये एक inhibitor होता है, और ये inhibitor आगे चल के inhibitor जीन mRNA बनाएगा और उसके बाद एक प्रोटीन बनाएगा, and that particular protein is known as repressor protein or regulator protein, and since it is synthesizing regulator protein, that's why this particular gene is known as regulator gene. तो P की बात हो गई, I की बात हो गई, O is the operator. अब ऑपरेटर का क्या फंक्शन है? ऑपरेटर का फंक्शन ये है कि जो रिप्रेसर और जो रेगुलेटर जो आई जीन से सिंथेसाइज हुआ था वो जाके बाइंड करता है इस पर्टिकुलर ऑपरेटर पे. सो ये क्वेश्चन काफी बार आ चुका है दैट वेयर डज द रिप्रेसर और रेगुलेटर प्रोटीन बाइंड. सो द रिप्रेसर और रेगुलेटर प्रोटीन विल बाइंड टू द ऑपरेटर जीन. ओके, सो द रिप्रेसर और रेगुलेटर प्रोटीन विच इज सिंथेसाइज बाय द ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन ऑफ I gene will bind to the O, that is operator gene. अब बचे structural genes. अब इन्हें structural genes क्यों कहा जाता है? इन्हें structural gene बोलने के पीछे एक reason है. इन्हें structural gene इसीलिए कहा जाता है because these genes will first transcribe to form mRNA and then translate to form different kind of proteins or enzyme which are responsible for the structural maintenance. इसीलिए इन्हें कहा गया है structural genes. तो हमने सभी genes की बात कर ली है, अब हम बात करेंगे कि ये काम कैसे करता है पूरा system. इसमें दो cases हो सकते हैं. Case one, जब inducer absent है. हमने बात किया that lac operon is an inducible operon. So this is known as inducible operon क्योंकि इसमें lactose acts as an inducer. So there is one case in which inducer is absent and in another case where inducer is present. So in different kind of cases the result will be different. I gene जो है हमेशा transcribe करेगा. तो यहाँ पे हुई transcription, that is the formation of mRNA from DNA. तो DNA से mRNA बन गया with the help of transcription,
जो कि बना रिप्रेसर एमआरएनए और रेगुलेटर एमआरएनए, और वो एमआरएनए आगे ट्रांसलेट करके बनाता है प्रोटीन। दिस इज द प्रोटीन। ये जो प्रोटीन है इसे कहेंगे हम रेगुलेटर या रिप्रेसर प्रोटीन, क्योंकि इंड्यूसर एब्सेंट है, इंड्यूसर इज एब्सेंट। तो ये जो रेगुलेटर जीन है, इंड्यूसर क्या करता है, इसके पास आके इसको इनएक्टिवेट कर देता है, लेकिन क्योंकि यहां पे इंड्यूसर एब्सेंट है तो ये जो रेगुलेटर जीन है या फिर रेगुलेटर प्रोटीन है ये जाके ऑपरेटर से बाइंड कर जाएगा और इस साइट को ब्लॉक कर देगा। जैसा कि हम देख सकते हैं ये जाके ओ पे फिट हो गया और ये साइट ब्लॉक हो गई। अब ये साइट ब्लॉक हो गई तो इससे क्या फर्क पड़ेगा, पी पे विच इज द रिकॉग्निशन पॉइंट। हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि इस जगह पे आरएनए पॉलीमरेज प्रेजेंट होता है, अगर ये साइट ब्लॉक हो गई तो आरएनए पॉलीमरेज आगे नहीं जा पाएगा, और आरएनए पॉलीमरेज आगे नहीं जा पाएगा तो एमआरएनए सिंथेसिस नहीं होगी फॉर श्योर। यानी कि व्हेन रेगुलेटर प्रोटीन बाइंड्स टू द ऑपरेटर जीन देन दिस पर्टिकुलर साइट गेट्स ब्लॉक्ड, एमआरएनए आगे नहीं जा पाएगा जिससे कि ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो पाएगी, और जब ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगी तो ट्रांसलेशन होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी कि जो डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइम्स हैं वो नहीं बन पाएंगे, डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोटीन्स नहीं बन पाएंगे। दिस पर्टिकुलर स्टेट इज नोन एज ऑफ स्टेट, क्योंकि इसमें जो ऑपेरॉन है वो ऑफ मोड में चला गया है, यानी कि इसमें जो है ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन नहीं हुई। सो द रिजल्ट इज नो ट्रांसक्रिप्शन नो ट्रांसलेशन इन द एब्सेंस ऑफ इंड्यूसर। अब सेकंड केस की बात करते हैं जहां पे इंड्यूसर हमारे पास प्रेजेंट है, इंड्यूसर है लैक्टोज, बिकॉज दिस इज एन इंड्यूसिबल ओपेरॉन, जहां पे लैक्टोज खुद इस प्रोसेस में इन्वॉल्व होगा टू क्रिएट और टू सिक्रीट सम एंजाइम्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द ब्रेकडाउन ऑफ लैक्टोज इटसेल्फ। तो वही वाली बात है, इनहिबिटर जीन एमआरएनए सिंथेसाइज करेगा और वो एमआरएनए फिर रेगुलेटर प्रोटीन या फिर रिप्रेसर प्रोटीन सिंथेसाइज करेगा बाय ट्रांसलेशन। अब ये जो है यहां पे इंड्यूसर प्रेजेंट है, दिस रेड वन इज इंड्यूसर, ये इंड्यूसर जाके इस रेगुलेटर प्रोटीन पे बाइंड कर जाएगा, और जब इस पे बाइंड कर जाएगा तो उसे इनएक्टिवेट कर देगा। अब यहां पे क्या हुआ कि ये जो रेगुलेटर और जो रिप्रेसर था इसको हमने इनएक्टिवेट कर दिया बाय एडिंग इंड्यूसर जो कि है लैक्टोज। अब ये इनएक्टिवेट हो गया, तो इनएक्टिवेट हो गया तो ओ पे जाके बाइंड नहीं करेगा, क्योंकि ये इनएक्टिवेट हो गया तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर ये ओ के पास चला भी जाए तो। सो ये जो इनएक्टिवेट हो चुका है तो इससे ये साइट इस बार ब्लॉक नहीं हुई। क्यों ब्लॉक नहीं हुई, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर रिप्रेसर प्रोटीन था ये ओ पे जाके बाइंड नहीं हुआ, तो ये साइट ओपन है, इस बार ओपन है, तो यहां से आरएनए पॉलीमरेज आगे चला जाएगा। आरएनए पॉलीमरेज जाएगा तो पॉलीमराइजेशन होगी, एमआरएनए सिंथेसिस होगी, प्रोटीन सिंथेसिस होगी। तो अब हमें ये देखना है कि डिफरेंट काइंड ऑफ जीन्स जो है कौन कौन से प्रोटीन बनाएंगे बाय दिस पर्टिकुलर मैकेनिज्म। यहाँ पे तीन स्ट्रक्चरल जीन्स हैं, जेड वाई एंड ए। ओके, तो जब आरएनए पॉलीमरेज आगे जाएगा एंड इट विल ट्रांसक्राइब दिस प्रोसेस ऑफ फॉर्मिंग एमआरएनए दैट इज लैक एमआरएनए फ्रॉम डीएनए इज नोन एज ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसक्रिप्शन एंड द फॉर्मेशन ऑफ proteins, different kind of proteins or enzymes from this particular mRNA is known as translation. तो सबसे पहले transcription होगी और उससे बनेगा lac mRNA, उसके बाद होगी translation और translation से बनेंगे different kind of enzymes, Z gene बनाएगा beta galactosidase, Y gene बनाएगा permease and A gene बनाएगा trans acetylase. तो ये जो डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइम्स थे जो बने फ्रॉम द ट्रांसलेशन एंड ट्रांसक्रिप्शन ऑफ दीज स्ट्रक्चरल जीन्स, ये तीन एंजाइम्स ब्रेक डाउन करेंगे लैक्टोज का, और इसमें जो इंड्यूसर था वो भी लैक्टोज था, देयरफॉर दिस पर्टिकुलर ओपेरॉन इज नोन एज एन इंड्यूसिबल ओपेरॉन, क्योंकि इसमें ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन हो रही है, देयरफॉर दिस इज नोन एज ऑन स्टेट। इसमें जो ओपेरॉन है वो ऑन है क्योंकि सारे प्रोसेस हो रहे हैं, इसमें ऑफ है क्योंकि जो रेगुलेटर प्रोटीन था ये ऑपरेटर जीन से जाके बाइंड कर जाता है जिससे कि ये पर्टिकुलर रास्ता ब्लॉक हो जाता है और आरएनए पॉलीमरेज आगे नहीं जा पाता। सो दिस इज अबाउट ऑन एंड ऑफ स्टेट। नाउ एक एमआरएनए है, फॉर एग्जांपल दिस इज एन एमआरएनए,
एमआरएनए में डिफरेंट काइंड ऑफ जीन्स होते हैं एंड ऑल जीन्स आर नोन एज सिस्ट्रॉन। ये क्वेश्चन आया हुआ है, दैट्स व्हाई मैं बता रहा हूं यहां पे। तो हर जीन जो होता है एमआरएनए में फंक्शनल जीन्स, उनको हम सिस्ट्रॉन कहते हैं। और सिंस इस एग्जांपल में हम देख सकते हैं काफी सारे जीन्स हैं, सो दिस पर्टिकुलर ऑपेरॉन इज नोन एज पॉलीसिस्ट्रॉनिक। मोनोसिस्ट्रॉन मींस ओनली वन सिस्ट्रॉन इज प्रेजेंट, बिकॉज मोनो सिंपली मींस वन एंड पॉली सिंपली मींस मोर देन वन सिस्ट्रॉन इज प्रेजेंट। सो इसमें हम देख सकते हैं कि मोर देन वन काइंड ऑफ जीन्स आर प्रेजेंट व्हिच आर फॉर्मिंग डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोटीन्स और डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइम्स। सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ पॉलीसिस्ट्रॉनिक सिस्टम। सो दिस इज ऑल अबाउट लैक ऑपेरॉन, जहां पे हमने पढ़ा डिफरेंट काइंड ऑफ जीन्स जो इसमें प्रेजेंट है, चाहे वो प्रमोटर जीन हो, इनहिबिटर जीन हो, ऑपरेटर जीन हो, स्ट्रक्चरल जीन्स हो, ऑन एंड ऑफ स्टेट, कैसे कौन सी चीज कहां पे बाइंड होगी, एमआरएनए का पर्पस। सो दिस इज ऑल अबाउट लैक ऑपेरॉन। आई होप कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, एंड इफ अगर आपको सच में पसंद आया देन प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू सो मच अगेन फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस।